हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस अभी दो गाड़ी का सलेंसर खोलने वाला है गाइस। डोमी इधर है, इधर एनएस का भी खोल रहे हैं गाइस। दिखाते हैं, इधर सब नट खोल चुका है गाइस। फिलहाल एगो बच चुका है और अभी वो बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है गाइस। अभी तो इतना सारा रेंज इधर रखे हैं, इधर पूरा खुल चुका है, पूरा रोला ही रोला गाइस। डोमी का इधर दिखाते हैं आप लोग को। देखिए गाइस, डोमी का सलेंसर मुंह इतना बड़ा है, पूरा इतना बड़ा गर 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 मार रहा है गाइस। ब्लैक नहीं, अभी गाइस साउंड अभी नहीं सुनाएंगे, बाद में सुनाएंगे गाइस। अरे रुकने भी अभी ना मारबो भोट मारबो सर ये ना अभी ना। सो गाइस अभी फिलहाल और एक को खोलते हैं, उसके बाद साउंड सुनाएंगे गाइस। वीडियो में बने रहिए, पूरा ही रोला रोला गाइस। आज मार्केट में पूरा छा जाना है, पता चले तो। सो गाइस फाइनली इसका सलेंसर खोल चुका है, आप लोग को दिखाते हैं गाइस। देखिए इधर फिलहाल इधर इसको इधर देख सकते हैं आगे किधर ब्लर कर रहा है गाइस। रुकिए तो दिखाते हैं। किधर गया बोलते जो ले जो जाके काम कर। कौन बोलते ज्यादा को बोलते सही लड़वा कौन बोलते तर गाड़ ना फाड़ वर्ष इतने मोटवा ये दूंगे हमारा गारंटी है। तो क्या करे थे? सलेंसर खुल चुका है गाइस फिलहाल। सो गाइस अभी सोन सुनाएंगे फिलहाल। सो गाइस अभी थोड़ा नट कस रहे हैं गाइस। चलो आज रात सलेंसर खोल चुके हैं अभी, डोमी का और इसका एनएस का भी। सो गाइस अभी सोन सुनाने वाले लोग